तो आज के बाद कोई भी प्लेन कभी क्रैश नहीं होगा क्योंकि इंजीनियर्स डिटैचेबल कैबिन टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं। दरअसल जब भी कोई प्लेन क्रैश होने वाला होता है तो उसमें मौजूद जो लोग होते हैं उनका बचना नामुमकिन हो जाता है क्योंकि किसी भी पैसेंजर्स के पास खुद के लिए पैराशूट नहीं होता है। और अब डिटैचेबल कैबिन टेक्नोलॉजी अगर आ गई तो प्लेन को इस तरीके से डिज़ाइन करने वाले हैं कि जब भी ऐसी कोई इमरजेंसी का टाइम आएगा ना, तो पायलट को बस एक बटन दबाना है और पूरा का पूरा पैसेंजर कैबिन अलग हो जाएगा। अब क्या होगा, दो बड़े पैराशूट खुलेंगे और पैसेंजर कैबिन को धीरे धीरे जमीन पे या फिर पानी पे सेफली लैंड करवाया जा सकता है और इस तरीके से लोगों की जान बचाई जा सकती है।